السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي المطيع المبين المعين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا خدا بحر جناب مصطفی امداد کن یا رسول اللہ از بحر خدا امداد کن یا شہید کربلا یا دافع کرب و بلا گل رخا شہزادہ گلگو قبا امداد کن غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد بگرداب بلا افتاد کشتی مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم نعرے یا غوث اعظم زنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم زنم بلغ العلا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں سارے لوگ عقیدت و محبت کے ساتھ رسول اور آل رسول کی بارگاہ میں درود پاک پیش کر لیں پڑھی باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیکہ وسلم لائق مبارک باد ہیں آپ سبھی حضرات جو آج اپنے آقا کریم کے ذکر کی محفل میں اتنی رات کو بیٹھے ہوئے ہیں اور میں مبارک باد پیش کرتا ہوں بھائی شہاب الدین صاحب کو کہ جنہوں نے اپنے والد مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے ان کی برسی کے موقع پر اس محفل پاک کا انعقاد کیا ہے یہ علماء اکرام کی نورانی جماعت آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے اللہ تعالیٰ ان علماء کا سایہ پوری قوم پر تا دیر قائم و دائم فرمائے عزیزان ملت اسلامیہ آج ہمارے معاشرے کے اندر سماج کے اندر سوسائٹی کے اندر سب سے زیادہ اگر کسی رشتے کی بے قدری ہے تو وہ ماں باپ کی بے قدری ہے آج ہر گھر کی کہانی کا مبیش یہ ہے الا ماشاءاللہ کہ جس گھر میں ماں باپ کی خدمت کم اور تکلیفیں زیادہ دی جاتی ہیں جوانوں بزرگوں بچوں اللہ سے دعائیں مانگا کرو اللہ ہمیں ماں باپ کا فرما بردار بنا دے ورنہ یقین جانیے ماں باپ اللہ کی اتنی عظیم نعمت ہیں اگر یہ چلے گئے نا تو پھر آنکھیں ڈھونڈتی رہ جائیں گی ہزار خیر خواہ ملیں گے لاکھوں ہمدرد ملیں گے لیکن کوئی باپ نہیں ملے جس دن یہ چلے گئے تمہارے پاس دنیا کی ہزار نعمتیں تو ہوں گی لیکن باپ جیسا شفیق لہجہ نہیں ہوگا اگر یہ چلے گئے تو عید کے دن تمہارے بدن پر نئے کپڑے تو ہوں گے لیکن عید کی خوشیاں تمہارے دامن میں نہیں ہوں گی اگر یہ چلے گئے تو ترقیاں تمہارے قدم تو چومیں گے لیکن کوئی تمہیں سینے سے لگا کے مبارک باد دینے والا نہیں ہوگا اس دور میں دنیا ترقی کرتی ہے لاکھوں دیکھتے ہیں ہزاروں جلتے ہیں اور اس کے بعد
अगर हमें किसी मोड़ पे दुआओं की जरूरत पड़ती है तो हम पैसे देकर के कहते हैं हजरत ये नजराना ले लो दुआ कर देना, 100 रुपए ले लो दुआ कर देना, 500 रुपए दिए पीर जी दुआ कर देना। सच बताता हूं साहिब, 500 रुपए लेकर के जो दुआ की जाएगी ना वो इतनी मुआसिर नहीं होगी जितनी वो दुआएं मुआसिर होती हैं जो आधी रात के वक्त में माँ बाप के कांपते हुए हाथ उठते हैं और उनके लरसते हुए होठों से जब दुआ निकलती है और बूढ़े माँ बाप जब हाथ उठा के कहते हैं अल्लाह हमारी तो खैर है, हमारी औलाद को सलामत रखना। मैं कहता हूं साहिब, 1000 रुपए देकर के ये दुआ नसीब नहीं होगी। किस्मत वाले हैं वो लोग जिनके सर पे अभी बाप का साया है। आज बाप हमारे बीच मौजूद है, हमें कदर नहीं मालूम। आज मां हमारे दरमियान मौजूद है, हमें उसकी इज्जत नहीं मालूम। हमारा समाज, हमारा मुआशरा ज्यादातर ये समझता है माँ बाप के जरिए हम पैदा हो गए, अब उनका काम ही खत्म, अब उनकी जरूरत नहीं है। ये सोच गलत है साहिब। माँ बाप जितना जमीन के ऊपर काम आते हैं उतना ही जमीन के अंदर काम आया करते हैं। आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देखे, दीदे कोर को क्या ए नजर क्या देखे। बाप चला गया, मां मनो मिट्टी के नीचे चली गई, बेटा औलाद में मसरूफ हो गया, बिजनेस में लग गया, कभी मुड़ के बाप की कब्र तक पर नहीं देखी। और महीने महीने गुजर गए, हमारी तो आदत ऐसी है साहिब, कभी महीने में नहीं बल्कि ईद त्योहार पे कभी कब्रिस्तान जाया करते हैं रस्मन, और जाके माँ बाप को सलाम करते हैं, और साल भर में कभी माँ की याद आई तो हमने उसको जाके सलाम कर लिया। मैं पूछना चाहता हूँ साहिब, जो माँ सारी रात तुम्हारे लिए जाग के गुजारती रही, क्या तुम्हारे लिए 365 रातों में सिर्फ एक रात उसके लिए मिली? जो बाप सारा सारा दिन दोपहरी के वक्त में मजदूरी करके तुम्हें पालता रहा, क्या उसके लिए हमारे पास 365 दिन में एक दिन निकला? जिस बाप ने हमें बचपन में मुस्कुराते देखा तो मुस्कुरा दिया, जिसने हमें रोते देखा तो रो दिया, वो बाप जो हमारे दुख को देख के कभी सुख से न बैठ सका, वो माँ जो हमारी हर आह पे तड़प जाया करती थी, क्या वो इतनी ही हमारी सिला रहमी की जिम्मेदार रही कि साल में सिर्फ एक दिन उस माँ को दिया हमने? साहिब नहीं। मैं कहता हूं अगर मुसीबतें डेरे जमा लिया करें, अगर आफतें दरवाजे पे आ जाया करें, तो यार मौलवी के पास तावीज के लिए बाद में जाया करो, अगर माँ जिंदा है तो कदमों में जाके बैठ जाया करो, अगर बाप जिंदा है तो रात के सन्नाटे में जब दुनिया सो रही हो उठ के बाप के कदम दबाने चले जाया करो। अल्लाह की कसम, रात के सन्नाटे में जाओगे बाप सोता होगा, आहिस्ता से कदम पकड़ना, जैसी बाप के कदम पकड़ोगे बाप की आंख खुल जाएगी। और यार वो बाप होता है जल्लाद नहीं होता है, वो बाप होता है आहिस्ता से जाके कदम पकड़ लेना, जैसी कदम पकड़ोगे बाप की आंख खुलेगी, आंख खोल के कहेगा बेटे क्या बात है। मैं कहता हूं सिर्फ दो आंसू बहा के कह देना अब्बा मेरे बिजनेस में दिक्कत आ गई है, बाप बिजनेस में कमाई में बरकत नहीं हो रही है। मैं कहता हूं तावीज 40 दिन लटकाएगा तो 25% फायदा मिलेगा, एक रात बाप के कदमों में जाके बैठ जा और उसके तलवों पे आंखें मलनी शुरू कर दे, यार उसकी आंख खुलेगी, तेरी आंख के आंसू देखेगा, उठ के पहले तेरे कंधे पे हाथ रखेगा, उसके बाद तुझे सीने से लगा के कहेगा बेटे दर्द बता क्या है, तकलीफ बता क्या है। जब बाप इतना कह दे तो अपना दुख दर्द बयान कर देना, जब तेरी जबान से तेरा दर्द निकलेगा, खुदा की कसम ये बाप है, ये नहीं कहेगा कि कमाई मुझे नहीं देता दुआ नहीं मिलेगी, हिस्सा मेरा नहीं है दुआ मुझे नहीं मिलेगी, ऐश तू करता है दुआ नहीं दूंगा, पक्के मकान में तू रहता है दुआ नहीं दूंगा, यार बाप बाप हुआ करता है। अगर रात के सन्नाटे में कदम पकड़ के बैठ जाओगे, सारी जिंदगी तुमने दुख भी दिए है, सीने से लगा के कहेगा बेटे बता तो सही तकलीफ क्या है, इतना कह देना बाबा तकलीफ ये है, खुदा की कसम रात का सन्नाटा होगा, दुनिया तो सो रही होगी लेकिन पैदा करने वाला जाग रहा होगा, जिसने तुम्हें पैदा किया है उसकी आंख नहीं लगती है, वो आंख से भी पाक है, नींद से भी पाक है, वो जागता रहता है, उसके लिए नींद रखी है। इधर बाप के हाथ उठ जाएंगे, रो के कहेगा या अल्लाह मेरे बेटे की मुसीबत को दूर कर दे। मैं दावे के साथ कहता हूं यार बाप के हाथ नीचे बाद में आएंगे, खुद
खुदा की रहमतें तेरे दस्तरखान पे पहले उतार। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत हजरत अल्लामा मुफ्ती हम्माद साहिब क़िबला। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो यार जिसे मनाना था उसे मना ना सके, और जो किसी काम करना था डेरे जमा लिए। मैं कहता हूं पीर को भी मानो, लेकिन सबसे बड़ा पीर अपने बाप को मानो। क्या मानते पीर अपना सबसे बड़ा? नहीं मानते। अभी अगर कोई कह दे इंतकाल के बाद लोग कहते हैं साहब अब मां बाप की अजमत बयान कर दे, मैं कहता हूं साहिब जिंदगी में कभी नहीं सुनी मां बाप की अजमत? मरने के बाद अजमत ढूंढने चले हो, और वो जब बिस्तर पे खांसते रहे तब तुम्हें मां की याद नहीं आई, और जब बूढ़ा बाप दवाओं के लिए तुझसे पर्चा लेके तेरे पीछे पीछे फिरता रहा और तब तुझे बाप की अजमत याद नहीं आई, जब वो कहता था बेटे मेरी कमर में दर्द है तो बुढ़ापा कह के टाल दिया तूने, और तुझे तब बाप की जो शान है वो समझ में नहीं आई, और बाप ने तुझसे कहा बेटे खर्चे में तंगी है तो तूने उनकी अजमत को जाने बगैर कह दिया तुम्हें पालू के बच्चों को पालू, और उस वक्त तुझे बाप की अजमत याद नहीं आई। मरने के बाद पूछता है बाप की शान क्या है, काश तूने उनकी जिंदगी में पूछ लिया होता, इमाम साहब मेरे बाप की अजमत क्या आगे मुझे बता दो, मेरी माँ की शान क्या आगे मुझे बता दो। ये तुझे बताते सुन माँ बाप की रजा में रब की रजा है, अगर ये राजी होते हैं तो रब राजी होता है, ये रूठ जाते हैं तो रब रूठ जाता है। तब जाना होता जब वो तेरे दरवाजे पे दबा का पर्चा लेके घूमते थे। आज आए दिन खबरें आती थी, आती है 40 साल की उम्र हुई हार्ट अटैक हुआ है, 45 साल की उम्र हुई हार्ट अटैक हो गया है। यार ये खबरें क्यों आया करती है? जवानों मेरी बात गौर से सुनना, मेरी तकरीर तबे यार को बेचैन करती है। सबब क्या है? वही कहता हूं जो दिल पर गुजरती है। साकिब मेरी बात तवज्जो से सुनना, आज 45 साल में हार्ट अटैक हो रहा है, 40 साल की उम्र में हार्ट अटैक हो रहा है, क्या खून पहले नहीं था? क्या जिंदगियां पहले नहीं थी? हाँ साकिब पहले भी खून था, पहले भी जिंदगी थी, लेकिन फर्क है साकिब फर्क है। आज जब 40 साल की उम्र होती है बाप की और बेटे के निकाह कर दिया करता है, और जब बेटे के घर के अंदर बहू आ जाती है तो वही बूढ़ा बाप जब बीमारी के करीब पहुंचता है दवा का पर्चा लेकर के बेटे के पीछे आके कहता बेटे ये मेरे 10 रुपए की दवा मिलेगी ला करके दे देना। बेटे ने यूं पर्चा देखा और यूं हाथ में लेके कहने लगा तुम्हारी दवा करूं कि बच्चों की दवा करूं? यार इतना बाप सुनता है ना तो खुदा की कसम पूरे जिस्म का खून ठहर जाया करता है। वह सोचता है या अल्लाह ऐसी औलाद से तो बे औलाद होना बेहतर था, इसी दिन के लिए मैंने इसे जवान किया था, उस दिन उसे तेरे नाम पर कुर्बानियां याद आया करती है। उस दिन बाप सोचा करता है बेटे तू शायद भूल गया, तेरी उम्र 6 साल की थी, एक दिन तूने पड़ोसी के बच्चे के पैर में जूते देख के कहा था अब्बा जैसे उसके जूते हैं वैसे मुझे पहनने हैं। यार मेरी तो औकात ना थी तुझे 600 रुपए के जूते पहनाने की, मेरी तो हैसियत ना थी तुझे 400 रुपए के जूते लाने की, लेकिन जिस दिन तूने कहा था कि मुझे इसी तरह के जूते चाहिए जैसे मैंने पड़ोसी के बच्चे को देखे हैं, बेटे उस दिन जब तूने कहा था मेरे पास पैसे भी ना थे, मैं फैक्ट्री में मजदूरी करता था, उस दिन बाप सोच सोच के रोया करता है। बेटे तेरी एक फरमाइश थी, मैं फैक्ट्री में जाके अपने मालिक से बोला था मालिक मुझे 2 दिन की ज्यादा की एक्स्ट्रा मजदूरी दे दो, मैं तुम्हारी मजदूरी करके कीमत चुका दूंगा। उस दिन बाप सोचता है बेटे मैंने तेरे लिए ओवर टाइम काम किया, दुनिया सोती रही मैं नाइट ड्यूटी करता रहा, दुनिया दोपहर में आराम करती रही मैं ईंटें ढोता रहा, मैं शाम को तब वापस आया था जब मार्केट से तेरे जूते खरीद लिए थे। क्या उस दिन जब बाप को यह बात याद आती होगी तो उसके कलेजे के टुकड़े नहीं होते होंगे? और यार मेहरबान करो अगर माँ बाप अपनी ख्वाहिश जाहिर किया करे तो गर्दन झुका दिया करो और कह दिया करो बाबा ये तो एक टेबलेट की बात है, अगर आपकी मर्जी हो अगर इशारा कर दो तो सर कटा के कदमों पे निछावर कर देंगे, अगर आपकी मर्जी होगी तो खाल उतार के जूते बना के दे देंगे। और लोगों अल्लाह की कसम खा के कहता हूं अगर अपनी खाल के जूते उतार के बाप के कदमों पर सारी जिंदगी पहनाओगे तब भी बाप की उस गर्मी की शिद्दत का हक अदा नहीं कर सकते जो बाप ने फाके रह करके ओवर टाइम ड्यूटी करने के बाद तेरे मुंह में लाके लुकमे खिलाए थे। ओ यार कैसे भूल गया तू जब ईद का दिन आया था तो बाप आधी रात को नए कपड़े लाया और तू बिस्तर पे सो रहा था, तेरी माँ से आके बाप ने कहा था मेरा बेटा कहाँ है, उसने कहा सो रहा है। बाप की खुशी का आलम यह था, उसने कहा अभी उठाइए, कहा करना क्या है, कहा कपड़े लेकर के आया हूँ इसे कपड़े पहना के देखूंगा, बीवी कहती सुबह देख लेना, वो कहता नहीं बड़ी मेहनत से लाया हूँ जब तक बदन पे कपड़े नहीं देखूंगा तसल्ली नहीं होगी। उस वक्त तक बाप मुस्कुराता था जब तक
तू मुस्कुराता था, ओ यार जिसने सारी जिंदगी तेरी जिंदगी पे कुर्बान कर दी, तू कितना नमक हराम निकला है कि जब उसकी मुसीबत का वक्त आया है, तुझे बच्चों की जरूरत ने घेर लिया है, तुझे बीवी के खर्चे याद रह गए हैं, अगर याद नहीं रहा है तो अपने माँ बाप का खर्चा याद नहीं रहा है। मैं कहता हूँ साहिब, अगर समझते हो कि माँ बाप पे खर्च करने से तंगी आती है तो भूल है तुम्हारी। अमीर बनना चाहते हो तो वजीफा ये है, अपनी कमाई लाने के बाद माँ की गोद में डाल दिया करो, इधर माँ के हाथ उठ जाएंगे उधर खुदा का करम बरसने लगेगा। नारे तकबीर, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, वाह वाह। साहिब हमने माँ बाप को नहीं जाना, हमने माँ बाप की कदर को नहीं पहचाना, हमें तो ऐसा मौलवी चाहिए जो एक रात में जन्नत बांट के चला जाए। हाँ हमारे तो मिजाज इतने खराब हो गए कि हम सूद लें फिर भी जन्नती हैं, हम रिश्वत खाएं फिर भी जन्नती हैं, हराम की रोजी बटोरे फिर भी जन्नती है, और कहते क्या अशरफुल मखलूकात हैं हम, हमारी शान फरिश्तों ने हमको सजदा किया। जरा सच बता, क्या सूद लेने वाला उसी जगह खड़ा होगा जहां अबू बकर होंगे? क्या रिश्वत लेने वाला वहीं खड़ा होगा जहां मुस्तफा के बिलाल होंगे? मुझे सच बताओ, क्या तस्बीह पढ़ने वाला और गाली बकने वाला एक जगह खड़ा हो जाएगा? तो मेहरबानी करो, तरीके बदलो, अल्लाह से रो रो के जन्नत मांगा करो, जवानों जन्नत मांगा करो। हाँ माँ बाप क्या होते हैं मेरे नबी से पूछ, माँ की शान क्या है। मेरे नबी कभी अपने चचा से आगे नहीं चले, बाप की बात छोड़िए, नबी है कौन, उनकी शान क्या है। खुदा की कसम, हलीमा सादिया ने गोद में उठाया, मुकद्दर सवर गए, सवारी कमजोर थी, जब बैठा के चली तो रफ्तार हवा से ज्यादा तेज हो गई, ये उनके कदम की बरकत। और जब कबीले बनू साद में पहुंची है, पूरी बस्ती खुशबू से महकने लग जाती है। अल्लाह अकबर, कबीले बनू साद की औरतों ने कहा था, हलीमा जब से